लूज एकदम ढीला रखना है गर्दन को, और ढीला छोड़िए, ढीला, ठीक है, ढीला ढीला, निकल गया ना, यही अटका हुआ था जिसकी वजह से पेन हो रहा था। अच्छा, एकदम ढीला, ढीला छोड़िए, ठीक है, पेट के बल सो जाइए, लूज एकदम, यहीं पे रह रहा था ना पेन, यही था ना, यहाँ था, ऊपर तक आ रहा था, ढीला एकदम, लूज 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 लूज।